हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, आज इस लैपी में हम एक रैम लगाने वाले हैं। तो ये प्रोडक्ट कल मेरे को रिसीव हुआ था इवनिंग में, तो रात में मैं वीडियो नहीं शूट कर पाया। ओके, तो अभी हम बात करते हैं इस लैपी का। ओके, तो ये आसूस की लैपी है, आप देख सकते हो। और ये मॉडल है X510U। तो यहाँ पे आपको शो हो रहा होगा X510U। और ये आसूस का वीवो बुक एस सीरीज। तो इसका कॉस्ट मेरे को पड़ा था 50,700 रुपीज़। ओके, तो ये मैं शॉप से लिया था, ऑनलाइन परचेज नहीं किया था लैपे, इस वजह से मेरे को कुछ से ज़्यादा कॉस्ट पड़ा। ओके, तो चलिए पहले इसके स्पेसिफिकेशन चेक कर लेते हैं एक बार ऑन करके। तो ये मैं हाइबरनेट करके छोड़ा हुआ था। ओके, तो सबसे पहले मैं इसका स्पेसिफिकेशन बता दे रहा हूँ। तो इसमें जो है विंडोज एडिशन, तो ये विंडोज 10 होम सिंगल लैंग्वेज है, ये फ्री इंस्टॉलेड है, ओरिजिनल विंडोज है। और इसमें है i5 का 8th जनरेशन प्रोसेसर और 1.60 GHz टू 1.80 GHz एंड इंस्टॉलर मेमोरी है 8 GB। तो इसमें लगी हुई है, और बाकी तो वैसा ही है। और 1 TB का हार्ड डिस्क है। ये जल्दी शटिंग डाउन। ओके, तो अभी हम इसके बैक पैनल को खोलेंगे। ओके, तो इसके लिए मुझे चाहिए स्क्रू ड्राइवर। तो फ्रेंड्स, ये जो है नट जितना भी आप खोलोगे सबका ये सीरीज मिला के रखना। एक्चुअली इसमें क्या है कि किसी में छोटा किसी में बड़ा नट लगा हुआ है। तो फ्रेंड्स, ये हटाने के बाद यहाँ पे ब्लैक स्क्रू रहेगा, ये आप देख लो एक बार। तो फ्रेंड्स, ये खुल गया है। अब मैं स्क्रू को साइड कर लेता हूँ एक बार, ताकि बीच में कोई स्क्रैचेस ना आए लैपी में। तो जितना भी इसमें अगर आप लोग यहाँ पे USB अगर लगा के रखते हैं वो सब रिमूव कर लें, हर चीज़ रिमूव कर लें। ओके, तो अभी हम इधर से स्टार्ट करते हैं। यहाँ से आप लोग स्टार्ट कीजिएगा, इधर से खोलने में आसानी होती है। और फ्रेंड्स, इस तरह का कुछ अगर चीज़ आपको मिल जाए तब तो ज़्यादा बेटर है। ओके, तो फ्रेंड्स, ये खुल चुकी है। ओके, ये रहा। तो इसमें कोई भी केबल नहीं रहती है, लेकिन मैं आप लोगों को ये सजेस्ट करूँगा, अगर आप खोल रहे हो फर्स्ट टाइम, बड़ी आराम से खोलना। एक्चुअली अगर इसमें कहीं पे केबल रहता है कोई लैपी में, इसके बैक पैनल में, तो ये आपको ध्यान रखना होगा। ओके, तो अभी हम इस पे देखते हैं। ये रैम है। ओके, और यहाँ पे एक दिया हुआ है खाली जगह, तो यहाँ पे मुझे लगाना है रैम। और सब कुछ आपको पता ही है, यहाँ पे है M.2 का SSD लगाने का, तो उसका वीडियो सेपरेट वीडियो आएगा। ओके, तो सबसे पहले हम रैम को अनबॉक्स कर लेते हैं। ये है रैम, करते हैं अनबॉक्स। ओके, तो फ्रेंड्स, ये मैं क्रूसियल का मंगाया है 8 GB DDR4। ओके, 2400 mAh का है सोडियम। इसे भी हम निकालते हैं। फ्रेंड्स, ये निकल चुका है। और ये रैम रहा आपका इस टाइप का। तो अभी हम यहाँ पे लगाते हैं। सबसे पहले इसको चेक कर लेना है यहाँ से, ये इसमें बैठ रहा है या नहीं। अगर बैठ रहा है तभी आप लगाइएगा इसमें, अदरवाइज नहीं लगाना है। ओके, तो ये इस टाइप से नहीं लगेगा जैसे ये लगा हुआ है। ये जो है ये लोगो लगा हुआ है इसका, ये ऊपर आएगा। ये इस तरह से गया एंड यहाँ पे जाके आपको पुश करना होगा। ओके, तो ये लग चुका है यहाँ। अब इसको हम ऑन करके एक बार चेक कर लेते हैं, लेकिन पैनल लगा के, क्योंकि इसमें फ़ैन है। अगर ये सब जो है ये चादर अगर इसमें घुस गया तो फ़ैन चलना बंद हो जाएगा, ख़राब भी हो सकता है। और ये काफ़ी ज़्यादा हीट होता है, हीट सिंक है पे, तो इससे जल भी सकता है चादर। तो इसके लिए हम पैनल का यूज़ कर लेते हैं। मैं उल्टा लगा दिया। तो फ्रेंड्स, अभी मैं रैम इंस्टॉल कर लिया हूँ। ओके, यहाँ पे शो करेगा, ये देखिए, राइट क्लिक कीजिए और प्रॉपर्टीज़ में जाइए। और देखिए ये काफ़ी फास्ट भी हो गया। यहाँ पे दिया हुआ है इंस्टॉलर मेमोरी 16 GB, इसमें से यूजेबल है 15.9 GB। ओके, तो फ्रेंड्स, ये वीडियो कैसा लगा आप लोगों को कमेंट में ज़रूर बताइएगा। ओके फ्रेंड्स, थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो। प्लीज़ डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।